Good evening, friends. Good evening, ma'am. Hi, good evening. Such a pleasure to see you online. We have already been joined by quite a few people. So sorry, friends, for making you wait for this long. We've been setting up, as you all know, we are all operating from our homes. So it's a little bit difficult to set up everything and then still look at, posting all of this. So I've used all my computers of all my children also. But nevertheless, we are proud to be here and talking to all of you and sharing with all of you. And a very hearty welcome to Mrs. Alka Arora.
Mrs. Alka Arora, let me introduce, is our Joint Secretary, SME at the Ministry of MSME. She's had varied experience in industry, also in defense forces. She's had held various positions in the defense forces while being from the Indian Defense Account Service. And more significantly, for most of us that belong to business, she has been Additional Development Commissioner of Textiles. And she's also been the Managing Director of Central Cottage Industries Corporation of India. So that varied experience of business, of industry, of handicrafts, of textiles is what she brought to the Ministry of MSME when she joined. And that is where she is today. And she's leading a team of people and also handles the administrative portfolio in the Ministry of MSME. Now, let me recount the format that we are going through today. So we are going to, I'm going to have a conversation with ma'am. And at towards the end of this conversation, we will take questions from everybody. So we all know that we are going through a very rough time in the sense that we don't know what's going to happen, when the lockdown is going to be there. How do we reoperate our businesses? What do we look forward to? And also in terms of what is it that we need to do during this time that, that can set our business apart in terms of the future? So ma'am, any introductory comments from you about your, you know, experiences so far in life and in the government? Every time, you know, when there is something tough happening, you know, something, you know, the you always have to believe with positivity, you know, and believe that something good is going to come out of it. And every time, in fact, when you get a good, you know, a posting also in the government, you know, where you're supposed to turn around things, you take it as a challenge and you work the hardest and, you know, you start looking at things, you know, which you never saw before. Or, you know, the same things which look perfect to you, you suddenly start seeing that there are some loopholes in them. Similarly, you know, I think COVID-19 has, you know, emotionally, physically, mentally, you know, it's like, you know, whereas we say that Mother Earth is repairing herself, you know, I think we are all repairing ourselves because never in our lives, you know, any of us have been, you know, locked down like this. And, you know, you always enjoy a vacation, but even a week, 10 days after the vacation, you want to go back to work, you know, because, you know, you have a routine, you follow a system. Here, home is the new office, which most of us never believed that we could work from home. And believe me, I think the productivity has increased, you know, because when we are in office, lots of things are happening. You know, I won't say that, you know, it used to be not productive that time. But yes, you know, here when you're all alone, you know, you are reading and maybe you read much more than what you would be reading in your office because, you know, you and the laptop or the desktop, whatever you are sitting on, you know, the entire day. And suddenly you start seeing things, you know, with a different perspective. And I think, you know, because one side of the industry, when 5 years I was in handicrafts, and before that, in fact, you know, though I belong to defense accounts, I was, you know, in an organization called NTRO, where we were doing the fast track procurement for the government of India. And for there, we used to be procuring all kinds of things for the government, for the armed forces, as well as for the, you know, the BSF and all these other forces. So there also we used to realize that, you know, the strength of tenders, the costing, the, you know, the RFP, the you know, how crucial the timeline is in everything. And here, you know, in the MSME sector, one is now realizing, you know, the technology, you know, and the time which we need, you know, to and the awareness, because the world has shrunk. When we talk about, you know, now today, if we are all having these Zoom meetings, I wonder why we never had with our buyers, you know, meetings like this. Now across the globe, people are talking to each other. We might be using different platforms, but, you know, people are talking much more to each other
and the meetings are much more focused. Like, you know, if 20 of us are sitting and talking, you know, we are not looking here and there, or there is no interruption. There is, if a subject is being discussed, we are actually discussing that subject, and all of us are trying to think. And when we say pre-COVID, post-COVID, it is something which is going to be there with all of us. And it is not only that today when we talk about, you know, like though we are going to, we have a topic, I'm in the MSME ministry, you are a forum which is talking about, but it is going to be for everybody. In fact, just, you know, half an hour ago, my elder brother-in-law, who's a cancer surgeon, so he was doing two back-to-back surgeries yesterday and today, and he posted two videos saying, you know, 8 hours, you know, in these suits for doctors, you know, it is like, you know, it is a life changer for them. And then I was talking to my sister, who's a dentist with Max, and she was saying that if she did 10, 12 patients in a day earlier, she will be able to do only maybe 4 or 5, because now, you know, every time they have to change, even if she has to peep inside a mouth, she needs to be, you know, geared up. So it's you know, the faster we accept, you know, that this is the new way which we are going to live in, but yes, with the positivity, because, you know, too long, like all these days, all of us have been thinking that this has happened, but yes, there is a new world which is waiting for all of us, you know, and if you know, we don't, you know, look at the new world, then it is like, you know, we will be here only, and we will think that, you know, ki, it's okay, you know, things are not good, how do we come out of it? It is never going to end, you know, and it is, we have to move with this, you know, positive feeling. And, you know, I had read a quote somewhere, I don't know how much time you can give me, but I wanted to read it out, you know. This entire session is belonging to you today, ma'am. For nobody, if for you to hear it, you know, it's from Rhonda Byrne. It says that, you know, this time will pass, I promise you, and life will continue on. In not too long, this event will be something what happened in the past. So take it easy, relax, you will get through this, you will laugh again. You will have fun again. You will be happy, and your life will be full once again. And on top of all that, you will be much wiser and more compassionate, because you got through a challenging world event that made their history books, and you came out on the other side of it. So I think with this positive note, we can start, you know, and I think whoever are our views, please be positive. I was never a very religious person. I still am not, you know, but I believe, you know, there is a superpower which is taking care of all of us. And, you know, God will bless all of us, and we will all come out stronger, better human beings, you know, and more compassionate. And I only hope that, you know, the compassion which we all keep talking about, you know, it should not become like a buzzword. And the minute everything becomes okay, we just put it in a box again and move on, you know. So now I completely agree. Completely agree with that. That was very, very inspirational, ma'am. मैं कुछ बातें हिंदी में भी आपसे करूंगा. कुछ दोस्त यहाँ पे लिख रहे हैं कि भाई हिंदी हिंदी में क्यों नहीं बोल रहे. अरोरा मैम तो नॉर्थ की नहीं, बिल्कुल आप हिंदी में पूछिए, मैं आपको हिंदी में जवाब दूंगी. तो मैम, सबसे पहला सवाल, आपकी एक्सपीरियंस बड़ी वेरीड है, एंड पूरे विश्व में आप गई हैं, ट्रैवल किया है आपने, कंपनीज इंडिया की भी और बाहर की भी देखी हैं आपने. तो आपको क्या लगता है कि बेसिक फर्क जो है Indian SMEs mein and international SMEs mein, what is the basic difference that you in your mind feel that, you know, that we are still trying to catch up with the rest of the world in terms of our manufacturing process and exports? Dekhiye, MSMEs ko agar hum apne desh ki aur bahar ki MSMEs mein hum comparison karne lagte hain, to ye दो तरह से अलग है. एक तो जो हमारे देश में माइक्रो है, वो तो बहुत ही छोटी यूनिट्स होती हैं. तो जो माइक्रो यूनिट्स है, उनका बिहेवियर और वो उनका जो काम करने का तरीका है, वो अलग होता है, और स्मॉल और मीडियम का अलग होता है. तो हमें जब भी हम डील करते हैं, हमें एक तो सबको एक साथ नहीं, मतलब एक ही उसमें नहीं उनको गिनना चाहिए, बिकॉज माइक्रो के काम अलग होते हैं. बहुत सारी यूनिट्स ऐसी होती है माइक्रो में जो सिर्फ जिसमें कि 4-5 एम्प्लॉयज ही होते हैं, और कई बार वो किसी वर्कशीट से काम कर रही हैं या छोटा कढ़ाई का काम कर रही हैं. इसका ये कहने का मतलब नहीं है कि वो सिस्टम्स नहीं फॉलो करते हैं. कई बार माइक्रो यूनिट्स भी बहुत अच्छा काम करती हैं. पर मेरा ये मानना है कि
हमारी जितने भी एसएमईज हैं, मैं मतलब एमएसएमईज नहीं कह रही हूँ उस समय, मैं एसएमईज शब्द यूज कर रही हूँ, तो जब हम फॉरेन मार्केट की तरफ जाते हैं तो हमें एक तो पहले हमें पूरी स्टडी चाहिए कि हम जिस मार्केट में उतर रहे हैं उसकी क्या, उस मार्केट की क्या सेंसिबिलिटीज है। क्योंकि मैंने ये देखा है जब से मैं जब हैंडीक्राफ्ट्स में भी होती थी, तो हैंडीक्राफ्ट्स को हम इंडिया का सनशाइन सेक्टर कहते हैं, क्योंकि वो जो एक सेक्टर है इट हैज ऑलवेज बीन वन ऑफ द मोस्ट प्रॉमिसिंग सेक्टर्स। एंड इंडियन हैंडीक्राफ्ट्स हम लोग सब जानते हैं कि बहुत ही खूबसूरत है, हाथ से काम होता है, और बहुत सारी विश्व की जितनी भी आप बड़े बड़े जब आप डिपार्टमेंटल स्टोर्स में जाते हैं तो आपको जब आपको बाद में बताया जाता है कि ये प्रोडक्ट तो हिंदुस्तान से बन के आ रहा है, इंडिया का प्रोडक्ट बना हुआ है, तो आप विश्वास नहीं करते कि ये इंडिया में बना होगा, क्योंकि आपने उस प्रोडक्ट को इंडिया में कभी देखा ही नहीं है। तो जब हम एक्सपोर्ट मार्केट के लिए हमारे पास पोटेंशियल है, हम बना सकते हैं, और लेकिन इस समय हम, पहले तो आपका क्वेश्चन ये है कि दोनों में फर्क क्या है, तो हमारे इसमें क्या है कि कई लोगों को बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटीज नहीं मिलती है, उनके पास जो है मार्केटिंग प्लेटफॉर्म नहीं है, और फाइनेंस, इजी फाइनेंस नहीं मिल रहा है उनको, लिमिटेड इंफॉर्मेशन है प्रोडक्ट्स की कि क्या वहाँ पे प्रोडक्ट्स है, उस देश में जिस देश में उनको जाना है वहाँ का उनको लीगल सिस्टम नहीं समझ में आता है, वहाँ का क्या रेगुलेटरी फ्रेमवर्क है, तो मेरा ये मानना है। और टेक्नोलॉजी, टेक्नोलॉजी भी जो है उसमें हम बहुत पीछे हैं। मैं जब हैंडीक्राफ्ट्स में थी तो मैं चाइना गई थी, एंड उस समय ये करीब 2009-10 की बात है, जब हम एक मोतियों की फैक्ट्री में गए थे, और मैंने अपनी लाइफ में विश्वास करी कभी इतना सारा मोती देखा ही नहीं था, और मोती की मतलब इट इज लाइक नेगेटिव में उसकी कॉस्टिंग थी, मतलब क्योंकि आप इतने इतने मोती खरीदेंगे तो वो 10 रुपए के होंगे या 1 रुपये का इतना मोती होगा। सो द पॉइंट इज यू नो यू हैव टू स्केल अप द प्रोडक्शन, एंड दैट इज वेयर यू नो हमारे को जो अपनी इंडियन, अगर हमारी जो एसएमईज बाहर जाना चाहती हैं, दे नीड टू नो कि हमें पहले तो जो हम प्रोडक्ट, किस प्रोडक्ट को बनाएं, उस देश के बारे में हम समझें कि जहां हम अपना एक्सपोर्ट करना चाहते हैं, और वहां के लीगल सिस्टम को जरूर समझें, क्योंकि जब भी हमारे देश में कोई उतर रहा है वो पूरी स्टडी करके आता है। आप ये देखिए, जारा, जारा का नाम हमारे बहुत सारे व्यूअर्स ने भी सुना होगा, जारा एक स्पेन का ब्रांड है, इट इज नॉट अ वेरी बिग ब्रांड इंटरनेशनली, बट इंडिया में जैसे ही वो उतरा उसने तहलका मचा दिया इंडिया में, क्योंकि वो पहले जब आए वो शर्ट्स बना रहे थे, ये सब बना रहे थे, आज जारा ने लहंगा तक बना दिया है, बिकॉज उसको इंडियन ऑडियंस का टेस्ट समझ में आ गया है। सो दैट इज व्हाट आई एम ट्राइंग टू से, वी नीड टू स्टडी द मार्केट इन विच वी आर एंट्रिंग, एंड दैट इज वेयर अगर हमारे जो एसएमईज हैं वो इस चीज पे फोकस करेंगे, यस सरकार का भी दायित्व बनता है कि हम उनको इस चीज में मदद करें, पर जब भी कोई एक्सपोर्टर बनता है तो उसको सबसे पहले उस मार्केट की अच्छे से स्टडी करनी चाहिए, कहाँ पे क्या है, उसके कॉम्पिटिटर्स कौन है उस मार्केट में, मेरा यही मानना है। मैम, इन दिस सिचुएशन आपको लगता है कि बहुत सारे एमएसएमई हमारे जो कंट्री में हैं वो ओरिएंटेड नहीं है टुवर्ड्स एक्सपोर्ट्स पहले से ही जब वो स्टार्ट करते हैं, कि कई सारे ऐसे लोग हैं जो प्रोडक्ट्स बनाते हैं और हमारे यहाँ पे एक एक्सपोर्ट क्वालिटी का लेबल, एक बड़ा अच्छा लेबल होता है, क्योंकि वो लेबल देख के हम लोग मार्केट में जाते हैं और बोलते हैं कि चलिए मैं ये खरीदता हूँ, शायद एक्सपोर्ट क्वालिटी का तो बेहतर होगा। बट ये जो चीज़ें हैं ये एक्सपोर्ट क्वालिटी की, इसका व्हाट डू यू थिंक, यू नो हाउ कैन वी गेट ओवर दिस, यू नो ये जो हम लोग अभी प्रोडक्ट सिर्फ इंडियन मार्केट के लिए बना रहे हैं। हमने जो कई चीजें, शायद मेरे को लगता है कि कोविड ने हम सबको एक चीज तो बता दी है कि एज इंडियंस हमारे में बहुत पेशेंस है। हमारे ऑनरेबल प्रधानमंत्री जी ने बोला एक बार कि आप सब जो है दिए जलाएंगे, वी ऑल डिड इट विद लॉट ऑफ एंथुजियाज्म, यू नो ही सेड कि सब लोग घर में रहेंगे तो अननेसेसरी आपको कोई बाहर नहीं दिखता है। सो दीज आर यू नो द पॉजिटिव थिंग्स विच आर देयर इन आर पर्सनैलिटीज, बट ऑन द साइड वी हैव बीन हैविंग दिस पर्सनैलिटी ऑल्सो। ये मेरा अपना मानना है कि अगर हम लो क्वालिटी प्रोडक्ट भी डाल देंगे तो हमारे देश में वो बिक जाता है। अब होता क्या है, जैसे बहुत पहले की बात है, मैंने एक टी शर्ट बेनेटिन में देखी, वो 900 रुपए की थी, और वही टी शर्ट मैंने सरोजनी नगर मार्केट में देखी जो कि 200 रुपए में बिक रही थी। सेम थिंग, एवरीथिंग सेम, सिर्फ उसका जो है टैग कटा हुआ था।
And I still remember, I bought the t-shirt, I wrote to Benetton, मैंने Benetton को लिखा कि भाई आपकी जो ये t-shirt है, but वो कुछ कर नहीं सकते क्योंकि वो export के जो extras में हमने अपने मार्केट में किसी ने खरीद के उसको उतार दिया, अब वो 200 रुपए पे बिक रहा है, अब वो 200 रुपए पे भी बेचा जा रहा है. तो प्रॉब्लम जो है क्योंकि हमने खुद कहीं पे ये कह दिया कि हमें चलता है, यू नो, कि अगर हमें इंफीरियर, जो आप कह रहे हैं कि एक्सपोर्ट का टैग जो है, तो एज अ कस्टमर, एज अ कंज्यूमर, कहीं पे हम सबकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वी शुड नॉट एक्सेप्ट इंफीरियर प्रोडक्ट्स. मैं आपको ये बताना चाहूंगी कि आपको पता है क्या कि जो हमारा जो फूड हमारी कंट्री से एक्सपोर्ट हो रहा होता है, उसके जो एक्सपोर्ट गाइडलाइंस थे वो आज से कुछ साल पहले वो डिफरेंट होते थे जो हमारे अपने डोमेस्टिक मार्केट में आते थे उससे. तो ऐसा क्यों होना चाहिए? ऐसा तो नहीं होना चाहिए ना, बिकॉज अल्टीमेटली यू नो, सो समवेयर वी नीड टू हैव अ पैरिटी कि अगर हमारा प्रोडक्ट जो है, हम मतलब जो आपने कहा ये एक्चुअली बहुत सच है कि लोग कहते हैं अरे ये एक्सपोर्ट सरप्लस है, ये तो बहुत ही बढ़िया होगा क्योंकि ये तो US जा रहा था. तो जैसे कि इंडियंस डोंट डिजर्व टू हैव अ गुड प्रोडक्ट, है ना? तो ये तो देखिए, ये हम सबकी अपनी साइकोलॉजी, एंड वी शुड लर्न टू प्रोटेस्ट ऑल्सो कि भाई हमें ये प्रोडक्ट नहीं चाहिए. मैम बड़ी इंपॉर्टेंट बात करी आपने, इसी को आगे लेके जाके, यू नो, आई कैन स्टार्ट आस्किंग यू अबाउट, यू नो, देयर वाज अ टाइम व्हेन वी वर वेरी सेल्फ सफिशिएंट इन एडिबल ऑयल, फॉर एग्जांपल. We were self-sufficient in textiles. We were the largest textile manufacturer and exporter in the world. And then toys, glass, you know, all of this. And by, what we have figured out is that all of this manufacturing is now not happening in India. It is actually being imported by Indians only. Not bahar se to koi nahi aa raha jo leke aa raha hai. By Indians itself are going out and getting these products from all over the world and getting them to India. How do you feel that we can enable the local ecosystem to create these products which today will have to be an import substitute of what is coming into India? So iska kya solution hai, kaise hum log ye handle karte hain? Aapne kaha bilkul sach kaha. Ek time tha jaise aap log, aap aur main, to you know, we are that 40, matlab I cannot say ki we are those 50 plus generation, but we are on that side where we saw, you know, as children ki mitti ke diye charo taraf jalte the. And jab main handicrafts dekhti thi aur uske baad jab main MD cottage bhi thi, to hum log ne ye notice kiya ki jo hamare diye ka consumption hai, jo hamare potters bana rahe hain, wo itna gir gaya hai because log ना तो मिट्टी के दिए खरीदना चाहते हैं, ना उसमें कॉटन की वो बत्ती जलाना चाहते हैं, ना सरसों का तेल डलेगा उसमें. द इजियर ऑप्शन इज टू बाय द चीप चाइनीज लाइट्स एंड पुट देम. एंड इनफैक्ट वी रोट अ पेपर आल्सो दैट टाइम कि जिसमें हमने लिखा था कि सारे जो गणपति हैं वो हमारे या तो फाइबर के बन के आ रहे हैं या हमारे उस दूसरे चीजों के बन के आ रहे हैं जो कि एनवायरमेंट फ्रेंडली भी नहीं है. और जब देखिए जो चीज मिट्टी की बनाते हैं, अब यू नो, अगर हम पूरी इंडियन सिस्टम को, इनफैक्ट बहुत दिन से मैं खुद भी चाह रही थी कि एक पेपर लिखा जाए कि अगर आप हमारी इंडियन सिस्टम्स और इंडियन हैबिट्स को देखें, जिसको कि आज हम सब लोग एक्नॉलेज कर रहे हैं, हम कभी हैंडशेक्स नहीं करते थे, हम लोग नमस्ते करते थे, हम जो है अपने वेस्ट को हमेशा आगे किसी ना किसी तरह से हम यूटिलाइज करते थे. तो मिट्टी मिट्टी में ही मिल जाती थी, हमारे जो पत्ते हैं जिन पे लोग खाना खाते थे वो पत्ता पत्ते में ही मिल जाता था, जो हम पीछे प्लास्टिक वेस्ट, यू नो, ये सब देखिए, ये सब नहीं होता था. थिंग लाइक अ स्कॉच ब्राइट जिससे आज हम साफ करते हैं अपना, वो नहीं होते थे. पुराने लोग मोजे यूज करते थे या हमारे कॉयर के चीजें होती थी. सो वी वर ऑल वेरी, यू नो, इंडिया वॉज एंड आई वुड से कि वी हैड एक्सलेंट हैबिट्स, वी नेवर वेस्टेड थिंग्स, यू नो. एंड हमारे कंट्री में बहुत कुछ जो उगता था हम लोग वही खाते थे. पैकेज फूड पे कभी भी हमारा कंसंट्रेशन नहीं होता था. आज हम जब कोविड के दौर में गुजर रहे हैं तो हम सब लोग इसी बारे में बात कर रहे हैं कि आप देखिए, वो बोला जा रहा है कि आप ये ऑयल्स को यूज करिए, आप ये वाली चाय पीजिए, आप प्राणायाम करिए. व्हाट आर वी टॉकिंग अबाउट? हम अपनी जो हमारी रिच संस्कृति है, जो हमारी हैबिट्स है, हम उसको फिर से एनकरेज कर रहे हैं. आज की डेट में शायद ही कोई बाहर से खाना खाना चाहता है. हमारे इंडियन जो मील्स होती थी इतनी elaborate, इतनी वेल प्लान्ड होती थी, यू नो, एवरीथिंग वाज थॉट ऑफ एंड स्ट्रक्चर्ड, यू नो. तो उसी तरह अब जैसे अगरबत्ती है, अगरबत्ती
इंडिया में सब कुछ है हमारे पास, लेकिन फिर भी हम वियतनाम से इतना इम्पोर्ट कर रहे थे। तो मेरा ये मानना है कि हम सबको, मतलब हम सबको मीन्स हमें भी, मंत्रालय को, वी शुड थिंक ऑफ इम्पोर्ट सब्स्टिट्यूशन, कि क्या चीजें हम खुद जो है अपने देश में बना सकते हैं जो हमें बाहर से लाने की जिनको जरूरत नहीं है। जी। हुआ क्या था कि आप देखिए, पहले हमारे जो आपने कहा कि कॉटन वॉज अ दिस थिंग, समवेयर एंटर नायलॉन, यू नो द चीप मटीरियल्स एंटर, एंड हमारे जो फैक्ट्री के लॉकडाउन शुरू हो गए, पीपल स्टार्टेड बाइंग दीज, यू नो द सारी विच वॉज वॉर्न वॉज ऑलवेज अ कॉटन सारी, यू नो वोवन ऑन सम खड्डी, बट वो फिर आ गई फैक्ट्री प्रोडक्ट एंड नायलॉन, एंड पीपल स्टार्टेड बिलीविंग इन कि हमारे पास दो की जगह चार होना चाहिए। टुडे ऑल्सो इफ यू बाय अ प्योर कॉटन साड़ी, आप उसको शायद 300-400 का खरीदेंगे, उसी कॉस्ट में शायद आपको दो जो वो वॉशेबल मिल की बनी हुई साड़ियाँ मिल जाती हैं, बट दे वन दे आर नॉट गुड फॉर योर स्किन वट एवर, एंड आप उसको जो है एक वीवर के आप उसकी वो भी ले रहे हैं। तो हमें इम्पोर्ट सब्स्टिट्यूशन पहले तो हमें अपने घर में ही देखना चाहिए कि हम लोग क्या चीज़ें बना सकते हैं जो हमें, अगर आप चाइनीज लाइट्स को ही देख ले, हमारी कंट्री में लाइट्स बनती थी, ऐसा नहीं है कि नहीं बनती थी, बिल्कुल, लेकिन अब आप चांदनी चौक चले जाइए, आपको 100-150 रुपए में इतनी बढ़िया लाइट्स वो दे देते हैं, तो अपनी अपने देश के उन लोगों ने लाइट बनानी बंद कर दी क्योंकि इतना ज्यादा इम्पोर्ट होने लग गया। उसी तरह फर्नीचर का हुआ कि वो जो चीप रेक्सिन का फर्नीचर बन के आने लगा, तो वो एंड शायद कुछ ड्यूटीज का या कुछ हमारा ही वो रहा होगा कि ये लोग उसको इंपोर्ट करके देश में लाने लगे और उसको चीप बेचने लग गए। बट वी हैव टू स्टार्ट थिंकिंग कि हम कौन कौन सी चीजें खुद बना सकते हैं जिसको कि हमें बाहर से ना लाना पड़े, और इसके लिए मंत्रालय इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन पे काम कर रहा है, और हम लोग सारे जितने भी प्रोडक्ट्स हैं उनकी लिस्टिंग कर रहे हैं कि कहाँ कहाँ कौन कौन से प्रोडक्ट्स को हम देश में बना सकते हैं। जैसे कि हमारी जेनेरिक मेडिसिन है, तो जेनेरिक मेडिसिन जब आप यू नो यू आर एक्सपोर्टिंग देम ऑल्सो, एंड देर आर अदर कॉन्स्टिट्यूएंट्स ऑफ योर अदर ड्रग्स जो कि पहले आपके बहुत सारे अपने देश में बनते थे, वो फिर बाहर से आने लग गए। तो जब हमारे पास प्रोडक्शन कैपेसिटी है तो वो कॉन्स्टिट्यूएंट्स भी हम खुद बना सकते हैं। इनफैक्ट उस दिन हमारे मंत्री जी ने एक वेबिनार में कहा कि जो हमारे डिस्पेंसर्स है उसका जो ऊपर का है जो स्प्रे है वो चाइना से आ रहा है अपेरेंटली। तो अब मैंने वो पता किया कि भाई क्यों आ रहा है, चलिए अभी तो बहुत एकदम से डिमांड बढ़ गई, लेकिन वो जब इंडिया में आता है वो चाइना से 4 रुपए का आता है, और इंडिया में जब हम उसे बनाते हैं वो 5 रुपए का बनता है। जी जी। हमें सबसे पहले तो टेक्नोलॉजी भी तो चाहिए ना, कि टेक्नोलॉजी हमारी ऐसी हो कि हम उसका मास प्रोडक्शन कर पाए, क्योंकि हमारी कंट्री की पॉपुलेशन, वी हैव अ गुड पॉपुलेशन। इनफैक्ट हम लोग जब एक्सपोर्ट की बात करते हैं उससे पहले तो हमें ये सोच लेना चाहिए कि अगर हम कुछ अच्छा बनाते हैं हमारे अपने देश में ही उसकी अच्छी खपत हो जाएगी। बहुत लोग काम कर सकते हैं, ओनली वी हैव टू हेल्प देम विद द टेक्नोलॉजी। मैम इसके लिए टेक्नोलॉजी एसएमईज को मिले और वो एक ही एक साथ प्लेटफॉर्म पे आए जहाँ पे वो टेक्नोलॉजी इम्बाइब करें, बेस्ट प्रैक्टिसेस लें वर्ल्ड में। आपने पिछले 2 साल से एक कन्वेंशन भी किया, तो उसके बारे में कुछ बोलेंगे आप मैम? हाँ, तो हम लोग ने ये रियलाइज किया कि हमारे देश में देखिए, जब हम एमएसएमई बोलते हैं, एमएसएमई तो एक शब्द है, लेकिन एसएमईज हर सेक्टर में है। टेक्सटाइल एक अपने में पूरा सेक्टर है, फार्मास्यूटिकल्स है, आपका साइकिल इंडस्ट्री हो गई, पेपर इंडस्ट्री हो गई, सब तरह की इंडस्ट्रीज हैं जिसमें कि छोटी इंडस्ट्री होती है जो कि बड़ी इंडस्ट्री की फीडर इंडस्ट्री बन सकती है। एंड ये रियलाइज किया गया है कि हमारी एसएमईज को जब तक कि एक्सपोजर नहीं दिया जाएगा वो बाहर के लोगों से नहीं मिलेंगे, क्योंकि क्या होता है छोटी इंडस्ट्री की अपनी प्रॉब्लम्स होती है और वो हर जगह होती है। अभी जैसे अगर हम कोविड का ही सीन देखें तो हर देश में एमएसएमईज के बारे में बातचीत हो रही है, हर देश अपना पैकेज बना रहा है, बिकॉज हर जगह पे सबसे पहले कौन सफर करता है, एमएसएमई सफर करती है। अब आप देखिए इस समय जैसे मोस्ट कंट्रीज में रेस्टोरेंट्स आर सफरिंग अ लॉट बिकॉज कोई भी वहां खाना खाने नहीं जा रहा है, टेक अवेज भी मुश्किल से चल रहे हैं। तो यू नो देर इज अ लैंग्वेज विच आई थिंक द एसएमई स्पीक टू ईच अदर, एंड यही सोचते हुए हम लोग ने ये इंटरनेशनल कन्वेंशन किया था जो 2 साल हम लोग ने किया। इस साल भी हमारा शेड्यूल था जून में, बट आई थिंक अब देखिए कब होता है when you know we are all able to physically meet, otherwise हम लोग ये भी सोच रहे थे कि एक virtual platform किया जाए,
जिसमें कि हम यू नो डिफरेंट कंट्रीज के अपने इंडियन एम्बेसडर से इंटरेक्ट कर सकते हैं एंड बातचीत कर सकते हैं. बिकॉज आई पर्सनली थिंक द वर्चुअल स्पेस विल बी अ न्यू मार्केट. जिस तरह से हम ई मार्केटिंग कर रहे हैं, तो पहले तो मैं आपको बताती हूँ कि जो हमने 2 साल से किया उसमें हमारे करीबन पहले साल में 40 देश, और लास्ट ईयर भी इलेक्शन का टाइम था जबकि हम लोग के था कि बहुत सारे देश आएंगे, बट फिर उसके बाद में थोड़ा सा स्लो डाउन हुआ, तब भी आई थिंक नियरली 35-36 कंट्रीज पार्टिसिपेटेड एंड इट वॉज अ लवली प्लेटफॉर्म. बिकॉज हर एक SME दूसरी SME के साथ इट वॉज लाइक गेटिंग मैरिड, कि दोनों को अपने बेनिफिट्स दिख रहे थे कि भाई अगर मैं आपकी कंट्री में इन्वेस्ट करता हूँ. एंड जो मैं पहले भी कह रही थी कि उनको उस कंट्री के सिनेरियो, उस कंट्री में कैसा माहौल है, अगर वो वहाँ प्रोडक्शन करता है तो वहाँ के जो लीगल सिस्टम्स हैं वो सब समझने का. सो वी वर लाइक अ यू नो अ ब्रिज, द गवर्नमेंट एक्टेड लाइक अ ब्रिज कि लोग आपस में एक दूसरे से बात कर सके. और उससे क्या हुआ है कि इस बार का जो हमारा प्रोग्राम था, इनफैक्ट इतने हमें लेटर्स आ रहे थे, इतने सारे एम्बेसडर्स हमारे मिनिस्टर साहब को भी मिले थे एंड दे हैड ऑल सेड यस एंड दे वर ऑल लुकिंग फॉरवर्ड यू नो टू ब्रिंग बिग डेलीगेशंस, यू नो एटलीस्ट 10-15 मेंबर डेलीगेशंस, यू नो. एंड हम लोग ये भी सोच रहे थे कि मिनिस्टर लेवल पे मिनिस्टर्स की मीटिंग हो जाएगी, बट ठीक है, दिस हैज बीन अ सेटबैक, बट नाउ मे बी वी शुड प्लान अ वर्चुअल, यू नो, बिकॉज दिस इज समथिंग जो पूरा वर्ल्ड ही, ये तो है नहीं कि खाली इंडिया में ही ये प्रॉब्लम हो रही है, तो हमें अब वर्चुअल मीटिंग करके वी शुड प्लान फॉर द फ्यूचर. मेरा ये मानना है कि जो आज हो रहा है वो तो हो रहा है, लेकिन इसके आगे क्या, अगर इसके आगे भी तो इंटरनेशनल ट्रैवल बहुत जल्दी तो शुरू होने नहीं वाली है, तो हम सबको मिलकर सोचना है कि हम वर्चुअल प्लेटफॉर्म को कैसे क्रिएट करें, उस पर हम अपने SMEs को कैसे लाएं, हम उनको कैसे प्रोफाइलिंग करेंगे, वो कैसे आपस में बातचीत करेंगी, किस किस कंट्रीज के साथ हम लोग जो है बिना फिजिकली पहुंचे हुए बातचीत कर सकते हैं. एंड अगर जो हमारी SMEs ऑलरेडी किसी कंट्री को सप्लाई चेन दे रही हैं, उनको हम कैसे बेटर कर सकते हैं, तो वी नीड टू एंड वी विल स्टार्ट प्लानिंग एंड थिंकिंग ऑफ हाउ टू डू ऑल दिस नाउ. जुड़ा हुआ सवाल इससे ये है कि यू हैव, यू नो, व्हेन यू लुक एट द इंटरनेशनल मार्केट, यू हैव अ लॉट ऑफ कंट्रीज प्रमोटिंग देयर प्रोडक्ट्स ऑल ओवर द वर्ल्ड. जैसे आपने स्पेन के ज़ारा की बात करी, तो जब भी कोई बड़ा ब्रांड इंडिया में आया है इंटरनेशनल, तो उनको बड़ा सपोर्ट होता है गवर्नमेंट का, और सिमिलरली उनके छोटे छोटे उद्योगों को भी यही सपोर्ट मिलता है. बट हमारे यहाँ देखा गया कि नॉर्मली जो कॉमर्स मिनिस्ट्री या जो बाकी संस्थाएं जो हैं वो जो एफर्ट्स ले रही हैं कि इंडियन प्रोडक्ट्स को प्रमोट किया जाए वर्ल्ड ओवर, उसमें कहीं कहीं ना कहीं MSME गायब होता, तो MSME की कहीं कोई जगह नहीं होती. बट आपका मंत्रालय एक ऐसी स्कीम शायद रन करता है जिसमें स्पेसिफिकली MSMEs को ही प्रोत्साहित किया जाता है इंटरनेशनली पार्टिसिपेट करने के लिए. इंटरनेशनल कोऑपरेशन की स्कीम चलाते हैं जिसमें हम MSMEs को डिफरेंट, जो जैसे मैंने कहा कि डिफरेंट सेक्टर्स हैं, उनकी पेरेंट मिनिस्ट्रीज तो करती ही हैं, पर हम लोग MSMEs को एनकरेज करते हैं थ्रू दी एसोसिएशंस कि वो उन डिफरेंट इंटरनेशनल इवेंट्स में भाग लें, और उनको हम रीइंबर्समेंट पे उनका एयर फेयर, स्टॉल फीस ये सब देते हैं. बट मेरा जो अपना पास्ट एक्सपीरियंस है, दिस इज हम MSME सेक्टर में ये कर रहे हैं, बट यू नो टू बिल्ड अ ब्रांड इट टेक्स अ लॉट, यू नो. एंड अगर आप देखिए, हम अभी तक कोई भी इंडियन ब्रांड ऐसा नहीं बना पाए हैं जो कि इंटरनेशनल एरिना पे उतरा हो. उसके लिए क्या है ना कि ब्रांड इज एंड क्या होता है कि जैसे कोई भी आदमी जाता है सरकार के साथ, कोई भी SME जा रही है या कोई भी काउंसिल, जो एक्सपोर्ट प्रमोशन काउंसिल्स है, वो लोगों को लेके जा रहे हैं, वो हर साल उन्हें नहीं लेके जा सकते क्योंकि हमारे पास ना तो इतने रिसोर्सेज हैं, we have a huge country, हमें सबको participation देना है. तो अगर मैं चाहूँ भी कि X अगर company अच्छा perform कर रही है, मैं उसको maximum 2 बार लेके जा सकती हूँ, तीसरी बार. and होता क्या है, जो भी buyer है उसका confidence आपके पास तभी उतरता है जब आपको वो हर साल वहीं पे देखता है, उस मेले में देखता है, every year you are coming with a better and a better product, you know. and to build a brand you need to invest in design. Design is one thing which is very, very important. Design ऐसी चीज है कि कोई भी एक ही product को, otherwise ना तो fashion होता, अगर design ना होता तो फिर
हम लोग सब एक ही जैसे काले कपड़े या लाल कपड़े पहन लेते और हम लोग सब यू नो देयर वुड बी नो नीड यू नो फॉर ऑल दीज थिंग्स. सो एवरीथिंग इफ यू लुक अराउंड यू नो देयर इज अ डिजाइन इन एवरीथिंग एंड एनीथिंग यू फर्स्ट लुक फ्रॉम योर आईज यू नो इवन फूड. आप फूड को भी देखते हैं तो लोग पहले कहा जाता है कि पेट के खाने से पहले पहले उसको आंखें देखती हैं. सो यू नो डिजाइन इज समथिंग व्हिच आई हैव बीन यू नो सिंस माय हैंडीक्राफ्ट डेज आई हैव बीन टॉकिंग अबाउट इट एंड दिस इज अ टॉपिक व्हिच इज वेरी वेरी क्लोज टू माय हार्ट इवन इन माय कॉटेज दिस थिंग एज द एमडी. बिकॉज प्रॉब्लम क्या है, एवरीबडी वॉन्ट्स समथिंग डिफरेंट. अगर मैं ये कहूंगी मैं गणेशाज हम बनाते हैं, मैं ये मेरा सबसे कॉमन एग्जाम्पल होता था कॉटेज में, लोगों को कहती थी कि क्यों तुम्हारे पास कोई आएगा कि अगर तुम वही गणेश जी बार बार बेचते रहोगे. पीपल नीड वैरायटी, पीपल नीड डिजाइनिंग. सो डिजाइन इज समथिंग विच आर एसएमईज नीड टू वर्क ऑन एंड ऑल्सो पैकेजिंग. ये दो चीजें हैं जो कि हमारे बहुत ही वीक है. अगर मैं आपको ये सच में कहूँ, चाहे हम आप किसी भी उसको देख लीजिए, हमारे इंटरनेशनल ब्रांड्स इंडिया में क्यों सक्सेसफुल हो जाते हैं, अगर आप जीन्स ही देख लें, लेवाइस, हाउ मेनी कट्स डज लेवाइस प्रोवाइड, यू नो. सो दीज आर द थिंग्स यू नो विच वी नीड टू लर्न फ्रॉम द इंटरनेशनल ब्रांड्स एंड द प्रेजेंटेशन, द डिजाइन, द प्रेजेंटेशन एंड द क्वालिटी. अगर हम छोटा भी ब्रांड है तो भी हमारी क्वालिटी खराब नहीं हो सकती. There can be never a compromise on quality. अगर आप देखिए इटली में आप जाते हैं, छोटे छोटे बुटीक शोरूम्स होते हैं, पर एक एक जो उनका लेदर का बैग बिक रहा है वो लाखों में होता है. It's in thousands of euros. Why? Because there is a cut, there is a stitching. You know, अगर वो हाथ से stitching कर रहे हैं या जो भी कर रहे हैं, because it is that is why they command that kind of money. तो मेरा ये मानना है कि हम लोग को अपने इन तीन चीजों पे बहुत फोकस करना चाहिए अगर हमें इंटरनेशनल मार्केट्स में उतरना है. क्योंकि अभी क्या है, अगर हमारे जो भी हम लोग एक्सपोर्ट भी करते हैं, वी आर द सप्लाई चेन ऑफ अ ब्रांड. देयर इज नथिंग रॉन्ग इन इट. हम अगर भाई हमारी एसएमईज में तो बहुत खुश होती हूँ कि भाई अगर किसी को भी बहुत बड़े ब्रांड की सप्लाई चेन भी मिल जाती है, बट आप उसमें भी आप नोटिस करेंगे दे आर ऑल फॉलोइंग द डिजाइन. आपको शायद जान के सरप्राइज होगा कि अ ब्रांड लाइक लुई विटों, दे गेट देयर थिंग्स मेड. जैसे अगर उसको अपना बैग का एक साइड बनाना है, पर उसकी स्टिचिंग वो कभी भी किसी देश में नहीं कराता है. उसकी जो एंड स्टिचिंग है वो लोग खुद करते हैं. व्हाई? बिकॉज दे डोंट ट्रस्ट एनीबडी टू डू इट एंड दे नो कि उनका डिजाइन कॉपी हो जाएगा. तो वो जो कंप्लीट पैकेज है वो कभी भी किसी के हाथ नहीं आता है. तो see these are the things you know and that is why IPR is again so so important ji. and mujhe lagta hai ki hamare paas talent bahut hai, but hamare ko jo agar hamari teen char ye cheeze hai, agar hum sab log milke kaam karenge, hamara agar hamare patents ho jayenge, hamare design pe focus ho jayega. Because agar aap dekhiye har state mein, especially the handicraft and the handloom sector, there is so much beauty. But we need to make them of the international standard. Because, you know, agar hum usko apni Indian form mein embroidery karke denge, so not everybody will want it, you know, because the tastes of different countries are different. America has a different taste. Europe has a different taste. If you go to Africa, they have a different taste. So export needs understanding that market also. Design, market, quality, and technology. And the product should reach in time also. Because kai baar kya hota hai, humare SMEs product ko le to leti hain, but they are not able to do the delivery in time. Because then if you don't deliver in time in the international market, it becomes an embarrassment. I completely agree with you. Ma'am, itni sari aapne cheezein boli ki kaise SMEs ko reorient karna chahiye apna export business aur kaise they should look at it. To ma'am, mantralay ka kya hai abhi jo aap dekh rahe hain mantralay mein, कैसे एक्सपोर्ट्स बढ़ेंगे, क्या क्या कदम मंत्रालय इस पे उठा रहा है? इसपे जो अभी नया प्लान है, जो हमारा नया विचार हो रहा है, उसमें हम लोग एक्सपोर्ट फैसिलिटेशन सेंटर्स बनाना चाहते हैं. कई बार क्या होता है, मुझे एक्सपोर्ट करना है, मुझे एक देश जाना है, मुझे उसके बारे में कुछ पता ही नहीं है. आई नीड सम हैंड होल्डिंग, आई नीड सम गाइडेंस. बिकॉज अभी क्या है, डेटा तो बहुत कुछ है, डीजीएफटी के पास डेटा है, इधर है डेटा, एक्सपोर्ट का डेटा है, लेकिन एक नॉर्मल इंसान को कुछ पता नहीं है कि वो क्या करे, कैसे जाए, कहाँ से शुरू करे.
फिर हम लोग स्कीम निकालना चाहते हैं कि टेक्नोलॉजी अपग्रेडेशन के लिए, कि जैसे कोई छोटा आदमी है जो कि सिर्फ एक्सपोर्ट में काम करना चाहता है, तो उसके लिए भी मंत्रालय विचार कर रहा है कि हम लोग किस तरह से उनकी टेक्नोलॉजी को अपग्रेड कर सकते हैं। विचार ये भी हो रहा है कि ग्लोबल मार्केट इंटेलिजेंस सिस्टम जो है, मतलब कि वेयर वी डू एन एमालगमेशन ऑफ यू नो कि द अवेलेबिलिटी ऑफ ऑल द इंफॉर्मेशन, कि आपके इंटरनेशनल टेंडर्स क्या है, किस कंट्री में क्या हो रहा है। सो दीज आर थॉट्स विच द मिनिस्ट्री इज गोइंग थ्रू, वी आर वर्किंग ऑन इट एंड होपफुली इन द नेक्स्ट फ्यू मंथ्स, यू नो, बिकॉज अगर हमारे EDCs बन जाते हैं कि आप वहां जाके समझ सकते हैं कि कैसे काम करना है, एक ग्लोबल मार्केट इंटेलिजेंस सिस्टम बनता है, प्लस हमारा MEA के साथ आजकल हम लोग काफी इंटरेक्ट कर रहे हैं, तो MEA टेक्स अस ऑन बोर्ड एंड हम लोग अगर जैसे सोच रहे हैं कि एम्बेसडर्स के साथ मीटिंग की जाए, तो ये सब अगर हम सब चीजें कर सकते हैं। बट देखिए, फिर भी जो डिजाइन है, जो टेक्नोलॉजी में हेल्प कर सकते हैं, लेकिन जो भी लोग इस सेक्टर में काम करेंगे, दे विल हैव टू बी वेरी इन लाइन विद यू नो व्हाट द इंटरनेशनल मार्केट डिमांड्स। एंड दैट इज व्हाई आई थिंक यू नो कि हमें दोनों पहलू पे काम करना चाहिए, कि ठीक है हमें एक्सपोर्ट भी करना है, लेकिन हमें साथ साथ ये भी देखना चाहिए कि जो चीजें बाहर से आ रही है हमारे देश में, हम उन चीजों की जगह इम्पोर्ट सब्स्टिट्यूशन कैसे कर सकते हैं हमारे SMEs के लिए। वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है, बिकॉज वो मार्केट तो हमारे पास ऑलरेडी है, हम अगर अच्छा काम करने लग जाएंगे तो फिर हमारे देश में वो बाहर से क्यों आने लगेगा, बाहर से फिर हमें लाने की जरूरत ही नहीं है। ओनली थिंग इज कि हमारी क्वालिटी और हमारा प्राइस। अब ये तो नहीं हो सकता कि बाहर से अगर सस्ता कोई इंपोर्ट कर रहा था और गवर्नमेंट ने उसको इंस्ट्रक्शंस दी हुई है कि भाई आप इंपोर्ट कर सकते हैं, तो आप इंडिया में उसको उससे महंगा प्रोड्यूस करेंगे, वो तो कोई भी नहीं खरीदेगा फिर। तो मार्केट को हम सबको समझना पड़ेगा, क्योंकि मार्केट इज अ वेरी वॉलेटाइल प्लेस, इट इज लाइक यू नो आज बढ़ रहा है कल घट रहा है, एंड वी नीड टू अडेप्ट आवरसेल्व्स, बिकॉज कई बार क्या होता है हमारी जो माइक्रो यूनिट्स है या स्मॉल यूनिट्स है, वो कहते हैं हम तो यही बनाते हैं जी, हम इसके अलावा कुछ बना ही नहीं सकते। बट ऐसा नहीं हो सकता। अभी परसों मैं एक वेबिनार में थी, फिक्की का था, उसमें एक लेडी थी, उन्होंने बताया कि जैसे बहुत सारे जो विमेन यूनिट्स थी जो कि यूनिफॉर्म्स बना रही थी, अब बच्चों के स्कूलों की छुट्टी हो गई, यूनिफॉर्म बनाने की जरूरत नहीं है, यूनिफॉर्म्स का तो अभी काम हो नहीं रहा है, एक दो महीने कुछ काम नहीं हो रहा, तो उन्होंने एकदम से मास्क बनाने शुरू कर दिए। सो द केपेबिलिटी टू अडेप्ट योर सेल्फ टू द एनवायरमेंट, कि हमें किस समय अगर अगर मार्केट की नीड ये है, अगर आज पीपी सूट्स चाहिए, तो हमें हमारे अगर जो कुछ यूनिट्स हैं उनमें अगर कैपेबिलिटी है, देन दे शुड, बिकॉज मार्केट तो साथ साथ ढूंढ ही लेंगे, लेकिन उनमें ये भी तो होना चाहिए ना कि भाई हमें ये बनाना है, बिकॉज दे हैव टू बी रेडी टू थिंक यू नो कि ओके लेट मी जस्ट यू नो गेट गोइंग, कि मैं ये काम कर लूं। आपने महिलाओं की बात करी तो मुझसे ये सवाल मतलब पूछे नहीं रहेगा कि मैम आप खुद महिला हैं, आप खुद एक जज्बा रखती हैं कि भाई आपने कॉटेज इंडस्ट्री में महिलाओं के साथ काम करी है, टेक्सटाइल में महिलाओं के साथ काम किया है, तो महिलाओं का पार्टिसिपेशन इन एंटरप्राइज, इन एक्सपोर्ट, सप्लाई टू द गवर्नमेंट, उसके बारे में आपके क्या विचार हैं, और क्या गवर्नमेंट इस पे कोई ठोस कदम उठा रही है? देखिए, गवर्नमेंट कदम तो उठा रही है, जैसे कि हम सबको पता है कि SME से जो पहले 20% जो लिया जाता था कि 20% उनसे लिया जाएगा, और अब जो है हम लोग ने उसको 25% में से हमने कहा है कि 3% जो है महिलाओं के से होगा। लेकिन देखिए, महिलाएं हो या आदमी हो, हम फिक्स तो कर सकते हैं, बट कॉम्पिटिटिव टेंडरिंग पे तो उनको भी उतरना पड़ेगा ना, एंड दे हैव टू हैव द क्वालिटी प्रोडक्ट, बिकॉज क्वालिटी प्रोडक्ट अगर नहीं होगा तो आपसे कोई नहीं खरीदेगा। फिर जेम का जो गवर्नमेंट का पोर्टफोलियो हमने जो पोर्टल बनाया था, उस पर भी विमेन के लिए फिक्स किया गया है कि भाई विमेन एंटरप्रेन्योर्स से आप सामान खरीदेंगे, इनफैक्ट अवेयरनेस की जा रही है। बट माई बिलीफ इज दैट यू नो विमेन are doing a great job, but yes, MSMEs में अगर हम देखें तो the ratio is still not very, अगर 75-76% SMEs are male owned, तो हमारी कुछ 20-22% SMEs ही हैं जो कि महिलाएं own करती हैं, और उसमें भी बहुत सारी micro units हैं, और अगर हम उस तरह से अगर उनको तीनों में categorize करेंगे तो, और उनकी जो supply chain है, तो we need to you know look at the cluster model। मैं हमेशा जो सेवा का मॉडल जब मैंने स्टडी किया था अपने टेक्सटाइल डेज में, आई फाइंड इट अ वेरी ब्यूटिफुल मॉडल, यू नो चाहे आपका
गुजरात का मॉडल हो चाहे आपका यूपी का जो मॉडल है, बिकॉज देयर व्हाट दे डू इज कि दे वो औरतों को काम दे देते हैं एंड वो अपना ले जाती हैं, अपने घरों से काम करती हैं एंड उसके बाद में उनका जितना वो काम कर सकती हैं उसके हिसाब से उनको पेमेंट दी जाती हैं। तो हमें कई बार क्या होता है, बिकॉज विमेन आर यू नो विमेन आर डूइंग ड्यूअल रोल्स, दे आर द केयर गिवर्स, दे आर यू नो ऑल्सो दे आर रनिंग द फैमिली, बिकॉज वो खाना भी कर रही हैं घर का, बच्चों को भी देख रही हैं, ओल्ड पेरेंट्स को भी देख रही हैं। तो वी हैव टू थिंक यू नो, बिकॉज देर आर टाइम्स वेन वी थिंक कि अच्छा वो यहाँ पे उनके लिए शेड डाल देते, वो यहीं पे आके काम करेंगी हर जगह पे, यू नो। सो एवरी टाइम फॉर वुमेन इट हैज टू बी अ मॉडल विच कीप्स इवॉल्विंग एवरी टाइम एंड लुकिंग एट एवरी सेक्टर। बिकॉज अगर जैसे पापड़ बनने की यूनिट है तो उसमें तो वहीं जाके उन्हें बनाना है, पर अगर कढ़ाई की यूनिट है या अगर मोतियों का काम करना है या कुछ पेंटिंग का काम करना है तो वो हम उनको दे सकते हैं जो कि वो ले जाके कर सकती हैं। वेयरएज अगर वो यू नो सॉफ्टवेयर में काम करती हैं तो भी वो वर्क फ्रॉम होम कर सकती है। इनफैक्ट अभी आज मैंने पढ़ा जैसे कि TCS इज थिंकिंग ऑफ दिस न्यू मॉडल, यू नो वेयर दे आर थिंकिंग दैट यू नो काफी वर्क फोर्स अब घर से काम करेगा। सही करें, बिल्कुल हाँ। एंड दिस वे की दे आर थिंकिंग यू नो कि नाउ दे कैन हैव लॉट ऑफ वुमेन वर्कर्स ऑल्सो, because the software women in the software industry, they can always work from home, you know, and they will get good you know this thing, because women who were hesitating to come, you know, they will also become a part of the workforce. So maybe you know we have to keep thinking of these models, you know. And maine abhi do din pehle bhi yahi kaha tha ki yes we need to have these talks on you know ki women ko hame encourage karna hai, साथ के साथ हमें यू नो वी हैव टू टॉक अबाउट यू नो व्हेन वी टॉक अबाउट द एम्प्लॉयमेंट ऑफ वुमेन इन द एसएमईज, वी हैव टू टॉक अबाउट अदर इश्यूज आल्सो व्हिच आर रिलेटेड टू वुमेन विद दैट। इट इज जस्ट नॉट दैट यू नो कि बस वो उनको काम मिल गया, बिकॉज अभी क्या है जैसे अगर अभी हम कोविड के बाद का सिनेरियो भी देखें, अगर 30% वर्कफोर्स आएगी उसमें आई डोंट नो हाउ मेनी वुमेन विल बी कमिंग। जी जी, तो यू नो वी नीड टू स्टडी दिस आल्सो। बिल्कुल, यहाँ पे अभी सवालों की भरमार आई है, हम लोग करीबन 2100 लोग हमको देख रहे हैं अभी तो, और मेरे पास सवालों की बड़ी लंबी लाइन है। तो हम ऐसा भी कर सकते हैं, आप मेरे को सवाल भेज दें या हम लोग उनके जवाब बना लेंगे और हम फिर बाद में इनको भेज सकते हैं, जितने सवाल आज हो जाएंगे वो आज हम लोग कर लेंगे। मैम, राम बाबू नालगोंडा पूछते हैं कि SC ST हब में आप क्या काम करते हैं और क्या हमको उसमें से बेनिफिट है। आई थिंक आप हेड करती हैं SC ST हब मिनिस्ट्री में, तो ये सही सवाल आपके लिए पूछा है इन्होंने। तो SC ST हब में हम लोग एक्चुअली हमारी कोशिश ये है कि जो भी हमारे एंटरप्रेन्योर्स SC ST कम्युनिटी से आ रहे हैं तो उसके उसमें हमारा है कि 4% जो है मोस्ट ऑफ दीज प्लेसेस जहाँ पे हमारे जो CPSEs है, पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस है या गवर्नमेंट के टेंडर्स है, उसमें उनको शेयर मिले। और जो हब बनाया गया उसमें हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी का ये विजन है कि खाली ये हाउसकीपिंग तक ना रह जाए, क्योंकि होता क्या है कि ये आसान होता है कि भाई हम हाउसकीपिंग का टेंडर दे दें। तो PM साहब का विजन ये है कि वी हैव टू ब्रिंग देम इनटू द मेन लाइन, इट कैन नॉट रिमेन रिस्ट्रिक्टेड कि आप उसको खाली ये छोटे छोटे कॉन्ट्रैक्ट दे दें कि बागवानी का आपने दे दिया या आपने हाउसकीपिंग का दे दिया। तो हम उसके लिए हमने काफी काम कैपेसिटी बिल्डिंग पे किया है, क्योंकि अगर हमारी कैपेसिटी बिल्डिंग होगी, और इसके लिए हमने अपने मंत्रालय के अंदर हमारे करीब 18 टूल रूम्स है, और हमने टूल रूम्स के साथ और बाकी कुछ संस्कारी सरकारी संस्थाओं को भी और यूज किया है, तो वहां पे हम लोग ने काफी कैपेसिटी बिल्डिंग के प्रोग्राम्स रन किए हैं। ताकि पहले तो अगर आपके पास आपकी ट्रेनिंग नहीं है तो आप किसी भी काम को शुरू नहीं कर सकते हैं। फिर हमने ये रियलाइज किया कि मार्केटिंग असिस्टेंस भी बहुत जरूरी है, क्योंकि अगर आपने कुछ सीखा आप उसको कैसे मार्केट करेंगे, तो उसमें हमने दोनों ही डोमेस्टिक और इंटरनेशनल मार्केटिंग दोनों में उन लोग को मदद की है। फिर हमारी एक और मंत्रालय की स्कीम चलती है जिसको कि हम बोलते हैं स्पेशल क्रेडिट लिंक कैपिटल सब्सिडी स्कीम CLCSS, उसको हमने फिर नाम दिया स्पेशल CLCSS बोला, जिसमें कि हम लोग ने 25% कैपिटल सब्सिडी जो है वो करी है, और अभी हम लोग उस पर काम कर रहे हैं कि उसमें हम लोग पहले तो अपने जो कि मैन्युफैक्चरिंग पे दे रहे थे कि मैन्युफैक्चरिंग के इतने इतने कामों पे किया जा सकता है,
अब इस साल मंत्रालय सर्विसेज पे भी कोशिश कर रहा है, फोकस कर रहा है कि उस पे भी हम लोग इसको ला सके। पर इसमें क्या है, क्योंकि इसमें काफी हमें काम करना पड़ता है, काफी, क्योंकि ये बैंक्स के थ्रू होता है, तो वी हैव टू टेक सारे बैंक्स को हमें ऑन बोर्ड लेना होगा। हम लोग ने जितने आपके एक्सपोर्ट काउंसिल्स हैं कि लोग एक्सपोर्ट में भी आए, उनकी हम लोग ने कुछ मेंबरशिप में रियायत करने का वो किया है। फिर एक चीज और एहसास की गई कि टेस्टिंग, हमें टेस्टिंग लैब्स की टेस्टिंग फीस भरनी पड़ती है, तो उसमें भी हम लोग ने कुछ रीइंबर्समेंट के चार्जेस ये सब दिए हैं। ऐसे छोटे छोटे बहुत सारे बेनिफिट्स हैं जो कि हम लोग कोशिश कर रहे हैं, और हब में काफी काम हो रहा है। हम लोग ने 15 अपने सेंटर्स भी खोले हुए हैं, जिनको कि हम लोग जो इनके हमारे NSSHO ऑफिसेस बोलते हैं, जैसे कि हमारा आगरा में है, पटना में है, गुवाहाटी है, कलकत्ता है, पुणे है, भुवनेश्वर है, तो ऐसे कई हमारे सेंटर्स खुले हैं जो कि वहाँ पे टेंडर मार्केटिंग कैसे की जाती है आपको मदद करता है कि आप उसमें कैसे टेंडर में अप्लाई करें। तो वहाँ पे हमारे 2-3 लोग होते हैं जो आपको गाइड करते हैं कि कैसे टेंडर भरिए, कौन कौन से टेंडर निकलने वाले हैं, जहाँ पे आप डाल सकते हैं, और क्या क्या कोर्सेज हो रहे हैं उसके बाद। बट ये भी हमारा एक ऑनगोइंग प्रोग्राम है। हमने रिवर्स वेंडर डेवलपमेंट क्लासेस भी करी कि जैसे हमने CPSC को बोला कि भाई आप बताएं आपको क्या प्रोडक्ट चाहिए जो आपको लगता है कि हमारे लोग बना सकते हैं। तो उस तरह से हम लोग ने पूरे देश में काफी सारे कॉन्क्लेव्स किए, इसका प्रचार किया, और इसमें मतलब अच्छा काम हो रहा है, और आप लोग सबकी उससे आगे भी होता रहेगा। बिल्कुल मैम, आपका जो हमको दिख रहा है कि जिस प्रकार से आप काम कर रहे हैं ऑलमोस्ट 24 घंटे, तो इट विल बेयर फ्रूट्स फॉर अस। मैम एक और सवाल है राजीव कुमार सैनी जी का, ये पूछ रहे हैं कि SMEs को जब तक हम लोग डिफेंस, रेलवेज और ऐसे और बड़े घरानों तक जब तक उनको जिम्मेदारी न दें SMEs की डेवलपमेंट करने की, तो ये SME की डेवलपमेंट हो ही नहीं सकती। तो डिफेंस में तो आप खुद रह चुकी हैं, तो कैसा क्या पॉसिबिलिटीज हैं मैम डिफेंस में? नहीं ऐसा, देखिए डिफेंस में बहुत सारी SMEs हैं, और लेकिन सिर्फ उसमें ये है कि देखिए डिफेंस का जो गेस्टेशन पीरियड होता है उसमें टाइम लगता है, बिकॉज आपका कोई भी जो प्रोडक्ट है इट हैज टू गो थ्रू मल्टीपल टेस्टिंग फेज। तो वो जो पीरियड है वो हर SME को रेडी होना पड़ता है, क्योंकि जब तक कि आप खुद ही सोच सकते हैं कि अगर कोई आपका कोई भी जो चीज़ बनाई जा रही है उसको कोई भी हमारे आर्म फोर्सेस का कोई भी हमारे ऑफिसर्स हो सकते हैं या जवान हो सकते हैं जो भी यूज कर रहे हैं, इट हैज टू बी यू नो इट हैज टू गो थ्रू दोज स्ट्रिंजेंट टेस्ट। बिकॉज अगर कोई, जैसे कि मैं आपको एक बहुत ही छोटा एग्जाम्पल देती हूँ कि अगर आपने थर्मल वेयर बना रहे हैं, आपको सियाचिन और ले पे किसी को पोस्ट किया है, अगर आपका जो वो वेयर थर्मल वेयर आपने बनाया अगर वो -30 -40 को अगर वो उस टेस्ट से नहीं गुजरेगा, तो वहां पे तो हमारा जो जवान जो बॉर्डर पे खड़ा है वो तो उसी समय मतलब ही विल डाई, क्योंकि अगर आपका आपकी एक गलती से, तो देयर वी कैन नॉट अफोर्ड टू हैव अ मिस्टेक, एंड दैट इज व्हाई जब हम बोलते हैं तो उसके जेके उसमें भी लेके हमारे बहुत सारे पीछे गवर्नमेंट की उसमें डिफेंस मिनिस्ट्री की काफी सारी गाइडलाइंस आई है, एंड दे वॉन्ट दी MSMEs टू बी अ पार्ट ऑफ इट। इनफैक्ट जो हमारे बड़े जो CPSEs हैं जो कि काम कर रहे हैं डिफेंस मिनिस्ट्री के साथ, जैसे हमारा गोवा शिपयार्ड है या बेल है या BHEL है, उनके पूरी पूरी सप्लाई चेन्स हैं जो कि SMEs ही हैं। बिकॉज देखिए बड़ी जो आपकी जैसे बेल है उसमें बहुत काम होता है, दे आर ऑल टेक्निकल काम, तो उनके साथ जो बहुत सारी बैंगलोर, हैदराबाद, इन सबके चारों तरफ बहुत सारी छोटी छोटी SMEs हैं, एंड बट दे आर ऑल वेरी वेरी हाई ऑन टेक्नोलॉजी। तो जो भी SMEs उसमें एंटर करती है, टेक्नोलॉजी, हाई टेक्नोलॉजी एंड हाई प्रिसिशन, बिकॉज यू नो दैट इज व्हाट इज द की वर्ड यू नो फॉर द SMEs टू एंटर इनटू द डिफेंस सेक्टर। वेयर इज फॉर रेलवेज ऑल्सो, यू नो रेलवेज में भी देखिए बहुत सारी चीजें हैं। इवन यू नो वेन यू लुक एट अ कोच, इट इज हम जब कोच को देखते हैं होता बड़ा बेसिक सा लगता है, लेकिन उसकी एक सीट का डिजाइन होता है, उसका आपका यू नो उसकी स्ट्रेंथ होती है, टेंसाइल स्ट्रेंथ होती है, कि वो जो आपकी जो चेन है जब आपका यू नो आप सीट को खोलते हैं बंद करते हैं, तो दीज हैव टू गो थ्रू स्ट्रिंजेंट टेस्टिंग। इट कैन नॉट बी, बिकॉज कहीं अगर एक गलती हो गई तो किसी की जान चली जाएगी, एंड इन सब पे इतना वेयर एंड टेयर है।
तो जो भी हमारी SMEs एंड जब हम ये कहते हैं कि दे डू नॉट यू नो द रेलवेज एंड द डिफेंस डू नॉट इजिली एक्सेप्ट पीपल, इट इज नॉट लाइक दैट. इट इज दैट द SME हैज टू बी रेडी टू अडॉप्ट टेक्नोलॉजी एंड यस रेडी फॉर मल्टीपल टेस्टिंग, बिकॉज अदरवाइज यू नो नो बडी कैन, बिकॉज वन एक्सीडेंट, you know, when I was in the Air Force, I was the financial advisor before I came here to the command and to the Western Air Command, which is the most crucial command of the country, you know, with 33 stations. We used to say ki ek jahaz jab udta hai, hazaron karodon ka jahaz hai, uske upar jo ek aapka fighter pilot ja raha hai, uske upar bhi sarkar ke hazaron karod rupaye lage hue hain. But uske piche jitne log jab us jahaz ko taiyar karte hain, aap vishwas nahi karenge, ek pilot udta hai, lekin jaan niche कम से कम 50 लोगों की जान पे लगा हुआ होता है, बिकॉज दे प्रिपेयर द क्राफ्ट बिफोर इट फ्लाइज, समबडी इज मॉनिटरिंग इट, समबडी इज लुकिंग एट द रडार, समबडी इज डूइंग दिस थिंग, इट इज अ मल्टीपल यू नो दिस थिंग. सो यू नो आगे आपको दिखाई एक पायलट दे रहा है, लेकिन उसके पीछे भी तो बहुत कुछ है ना. तो दैट इज व्हाई आई एम सेइंग इट एंड ईच अगर आप पैनल देखेंगे क्राफ्ट में, ईच इज सच अ कॉम्प्लिकेटेड सिस्टम, यू नो मतलब उसके जो सर्किट्स होते हैं कि एक आम आदमी को तो वैसे भी समझ नहीं आ सकते, यू नो देयर इज सो मच ऑफ माइक्रो माइक्रो माइन्यूट थिंग्स ओवर देयर, यू नो. सो वी हैव टू, यू नो, कोशिश है, हम लोग ने बहुत सारे मीटिंग्स भी की हैं, हमारी एक डिफेंस की वो भी है, हम लोग डिफेंस मिनिस्ट्री के साथ भी बातचीत कर रहे हैं, और काफी सारी SMEs हमारी स्पेस में है भी, ऐसा नहीं है कि नहीं है. जी जी मैम, यहाँ राधे चौल जी पूछ रहे हैं कि भाई MSMEs के लिए स्पेशल कोई, हम लोग ने कई सारे प्रोडक्ट्स बनाए हैं, तो MSMEs के लिए कोई स्पेशल पेटेंट के लिए स्कीम होनी चाहिए. तो मैं ये जवाब, ये सवाल तो मैं ही आंसर कर देता हूँ कि चोयल साहब, हमारे पास ऑलरेडी MSME मिनिस्ट्री की जो स्कीम है बेसिकली फॉर IPR, उसमें पेटेंट हो या ट्रेडमार्क हो या डिजाइन हो, इस सब का वंस यू गेट इट आपको इसका फुल रिएम्बर्समेंट मिलता है अप टू दी अपर लिमिट. तो उसमें ट्रेडमार्क 10,000 तक, इंडियन पेटेंट 2,00,000 तक, इंटरनेशनल पेटेंट 5,00,000 तक, एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ. तो एक और चीज मैम हमारे यहाँ पे है कि कई सारे दोस्त हैं हमारे जिनको पता है कि MSME मिनिस्ट्री की वेबसाइट क्या है और DCMSME की वेबसाइट क्या है, बट कई बार लोग वहां सब जगहों पर ढूंढने की भी तकलीफ नहीं उठाते, तो लोग पढ़ते भी नहीं, तो इसलिए हाफ द पीपल डोंट इवन नो. एक और दोस्त हमारे लिख रहे हैं कि भाई ये जो स्टैंड अप का है आपका, स्टैंड अप का इट शुड गो अप टू 200 लाख स्टैंड अप स्कीम के अंदर जो गवर्नमेंट लोन दे रही है. एक और दोस्त बोल रहे हैं कि प्रोडक्ट्स ऑफ हाई क्वालिटी रिक्वायरमेंट जो L1 मेथड है उसमें MSME को कोई खास फर्क नहीं पड़ता, तो उसको उसका थोड़ा सा भी फर्क है एंड इट कैन मैच द कॉस्टिंग, देन टू एनकरेज द SMEs टू कम इन द मेन फोल्ड. एंड ऐसा नहीं है, बिकॉज मेरा लगातार CPSC से बातचीत चलती रहती है, एंड अगर आप हमारा पोर्टल देखेंगे जो संबंध है, तो उसमें आप देखेंगे कि जब से संबंध बना है तो हमारी मंत्रालय की तरफ से मॉनिटरिंग काफी टाइट हो गई है, बाकी CPSCs भी काफी एक्टिव हो गए हैं, बहुत सारी CPSCs ने तो अपने खुद वेंडर्स बहुत अच्छी तरह से डेवलप किए हैं, जैसे कि HPCL के साथ मेरे कई बार मीटिंग्स हुई हैं, गेल के साथ, तो इन लोग ने, क्योंकि इनके बड़े टेक्निकल प्रोडक्ट्स होते हैं, तो इन्होंने बहुत अच्छा काम किया है. तो मैं ऐसा नहीं कह सकती हूँ, क्योंकि क्या होता है कि कई बार हमारे इनकरेजमेंट चाहिए होती है, एंड L1 के लिए तो ये लोग देते ही है, ऐसा नहीं है कि नहीं देते. अगर हो सकता है आपको ना मिला हो तो आपका कोई खराब एक्सपीरियंस हो सकता है, बट मोस्ट ऑफ द CPSCs आर नाउ कम्प्लाइंग विद इट. एंड इसके इस बारे में हम लोग की महीने दो महीने में एक आध मीटिंग हो ही जाती है, जहाँ पे करीब 40-50 CPSCs जरूर पार्टिसिपेट करती है, हम बारी बारी से CPSCs के साथ डिस्कस करते हैं. एंड कुछ आज से करीब 6-8 महीने पहले ऑनरेबल PM साहब ने भी एक मीटिंग ली थी, जहाँ उन्होंने हमारे दोनों
पोर्टल्स को बहुत सराहा था कि जो संबंध और समाधान मंत्रालय ने बनाए हैं कि समाधान जहाँ पे हमारे की सीपीएसई जो हमारे एसएमईज को डिलेड पेमेंट हो जाती है, तो वो हम लोग ने कोशिश किया है कि उसकी मीटिंग्स बहुत स्पीड से हो स्टेट लेवल पे, तो वो और संबंध दोनों को ही काफी मतलब दोनों के आ जाने के बाद काफी चीजें अच्छे से मूव होने लगी। पर देखिए ये सब ऐसा है कि आज अगर एक्स है तो कल वाई होगा, ये तो बिजनेस है, ये चलता रहता है, तो ये कभी परफेक्ट तो होगा नहीं, 100/100 तो कभी हो नहीं सकता है। बिल्कुल मैम, यू नो इतने सारे सवालों का जवाब दिए हम लोग ने, बट बहुत सारे सवाल एक्चुअली इसलिए आ रहे हैं कि गवर्नमेंट की जो पैकेज आनी है एमएसएमई की वो कब आएगी, तो अब मुझे मंत्री जी बहुत ट्राई कर रहे हैं, हम लोग ने इतनी सारी आपकी एसोसिएशन की भी बैठक हुई है मंत्री जी के साथ, रोज ही हो रही है, मैं खुद मंत्री जी के साथ बैठती हूँ मीटिंग्स में, हम लोग ने बहुत कुछ फ्लैग करके दिया है, आरबीआई भी गया है, फाइनेंस मिनिस्ट्री गया है, लेबर मिनिस्ट्री गया है, तो अब देखिए बिकॉज मंत्री जी जैसे कहते हैं कि भाई ये तो अब ऊपर हम लोग सब फ्लैग कर रहे हैं एंड अब देखिए क्या आता है, वी आर ऑल्सो वेटिंग एंक्शियसली जैसे आप वेट कर रहे हैं। जी बिल्कुल, इतना ही कह सकती हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद आपका मैम। दोस्तों अलका जी जैसे थोड़े और ऑफिसर हमारे यहाँ हो जाए तो मैं तो इतना कॉन्फिडेंटली कह सकता हूँ, पिछले 2.5 साल से मैं इनके साथ काम करता हूँ और जिस प्रकार की का लगाव इनका लघु और मध्यम उद्योगों से है तो दैट इज आउटस्टैंडिंग, और मुझे लगता है कि वी नीड मोर ऑफिसर्स लाइक हर हु आर वेरी क्लियर अबाउट वन थिंग दैट फाइनली व्हाट इज हैपनिंग ऑन द ग्राउंड, कि जमीन पे क्या हो रहा है और कैसे उसको बदले। तो यही बदलाव लाते लाते हम लोग को भी 9 साल हो गए अभी, तो आप सब लोगों को बोलना चाहूंगा कि 1 मई को हम लोग 9 साल पूरे करेंगे, तो 10th बर्थडे है हमारा और 1 तारीख को सेम टाइम पे आप लोगों से वापस मुखातिब होंगे शाम को 6 बजे, और आप सवाल लिखते रहिए, सुषमा जी मैं हमारे सब जितने भी हेल्प डेस्क के लोग हैं वो सब आपके क्वेश्चंस को जवाब देंगे, जो जवाब हमारे पास नहीं होंगे वो जवाब हमको आपको लाके देंगे, और आप उसके लिए भी हमारे मैसेंजर पे जाइए फेसबुक में जहाँ पे आप अभी हैं, और फेसबुक के मैसेंजर में जो सवाल आपको लग रहे हैं कि वो आप पब्लिकली नहीं पूछ पा रहे वो वहां पे पूछिए। तो आप सब लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद, और सबसे बड़ा मेरा धन्यवाद अलका मैम का कि आप आए और हमसे मुखातिब हुए, बात करी और इतना वक्त आपने निकाला। मुझे पता है कि आप देर रात तक काम करती रहती हैं आज, बट थैंक यू वेरी वेरी मच मैम, इट वॉज सच अ प्लेजर हैविंग यू। Thank you, Vinod ji, and we. I wish SME Forum birthday in advance. And yes, we will talk on the 1st again, and maybe tomorrow also. So, So thank you so much, and let's hope with great positivity and wishing all the SMEs that there is a great future for all of us. We just have to believe in ourselves. And rediscover ourselves, वो कहते हैं ना re-engineer कर लो अपने आप को एक नए तरह से सोचने लगो, तो शायद हम सब कोई नया पाथ बना लेंगे और जो कि सुंदर और अच्छा पाथ होगा एंड हम लोग सब आगे और अच्छा करेंगे। सो थैंक यू सो मच, बहुत बहुत धन्यवाद आपका मैम, we are really thankful to you for having come and graced our audience, and I think I'm sure all of them will now know you by face. So yeah. We all talk about you all the time. So now they know who we are referring to. Thank you very much, everybody. Please stay safe. Have a great evening, and we'll see you again on 1st. Yes. Thank you. Bye. Thank you.